बिहार के एक लड़के ने घर से 10 दिन गायब हो गया, महाकुंभ में जाकर भीख मांगा, फिर वापस फॉर्च्यूनर से घर आया। श्री कृष्ण की 16,000 रानियां थीं, फिर भी अपने दोस्त सुदामा को नहीं भूले थे। और आजकल के लड़के एक लड़की क्या पटा ले, साले फोन तक नहीं उठाते। क्या तुमको पता है लड़कों को नजर क्यों नहीं लगती? क्योंकि उनके पास 2 नींबू और 1 मिर्च पहले से ही टंगे होते हैं। और पूरे साल दारू और चिकन खाने वाले अब वह भी नवरात्रि में 9 दिन भक्त बनकर बोलेंगे